गाइज आज मैं आपको सुनाने वाला हूँ सब्जियों के कटने की असली आवाज़। भाई इनको काटने पर आखिर कैसी आवाज़ निकलती है। गाइज मेरे पास बहुत सारी सब्जियां हैं। टमाटर हो गया, प्याज, आलू, भिंडी एंड तोरई, और ये वाली एक सब्जी है जिसका नाम मेरे माइंड में फ़िलहाल नहीं आ रहा। आपको पता हो तो कमेंट में बता देना ये कौन सी सब्जी है। तो गाइज मेरे पास इतनी सारी सब्जियां हैं, तो गाइज आज मैं एक एक करके इन सभी सब्जियों को आपको काट कर दिखाऊंगा दिखाऊंगा नहीं है काट कर दिखाऊंगा, और उसके साथ में इनकी आवाज़ भी आपको सुनाऊंगा कि आखिर इनको काटने पर किस तरह की आवाज़ निकलती है भाई। तो गाइस आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली भाई, बहुत ही ज़्यादा। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। और हाँ, एक चीज़ और, अगर आप इन सब्जियों की आवाज़ सुनना चाहते हैं, अगर मैं इनको चाकू से काटता हूँ और आप इसकी आवाज़ सुनना चाहते हैं, तो आप पता क्या करेंगे, आप या तो ईयरफ़ोन यूज़ करें, हेडफ़ोन या फिर ईयरबड्स जो भी होता है। मतलब अगर आप नॉर्मल फ़ोन से इसको सुनेंगे तो शायद आपको इसकी आवाज़ अच्छे से सुनाई नहीं देगी। तो इसलिए आप ईयरफ़ोन, ईयरबड्स कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो आज की हमारी वीडियो स्टार्ट होती है, और कुछ नहीं बट हमारी वीडियो स्टार्ट हो गई है, ठीक है। तो अब मैं कौन सी सब्ज़ी काटूँ भाई? सबसे पहले टमाटर, प्याज। सबसे पहले गाइस मैं टमाटर को ही काट के दिखाता हूँ। लेकिन हाँ, एक चीज़ और, इनको काटने से पहले मैं आपको एक चीज़ और दिखा दूँ। 1 सेकंड गाइस, मेरे पास पता क्या है? ये ईयरफ़ोन है गाइस। गाइस ये मेरी ईयरफ़ोन बिल्कुल चल रही थी, ठीक है। तो मैंने इस एक्सपेरिमेंट के लिए इस ईयरफ़ोन को काट दिया भाई, तोड़ दिया। ये इसका बॉक्स होता है, जो बटन होता है ना इसमें, शायद आपको अच्छे से दिख रहा हो। मैं ना फ़ोन को यहाँ पर सेट करके आपको दिखाता हूँ, 1 सेकंड। गाइस तो ये है मेरी ईयरफ़ोन, जिसको मैंने इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए यहाँ से कट कर दिया। गाइस इसके अंदर ये जो बॉक्स होता है ना, इसके अंदर ये होती हैं, और ये एक प्लेट होती है, ये वाली प्लेट आपने देखी होगी। तो गाइस इसकी जो वायर हैं, ये दोनों कुछ इस तरह से यहाँ पर लगी होती हैं, यहाँ पर इस जगह पर ऐसे करके। तो मैंने इसको गाइस इसको यहाँ से निकाल के कट कर दिया इस बॉक्स को, यानी कि इसका और इसका इस एक्सपेरिमेंट में कोई काम नहीं है। गाइस हमारा काम है इस प्लेट का, यानी कि बिल्कुल चालू हो, और इस ईयरफ़ोन का। तो गाइस मैं आपको बता दूँ हमें क्या करना है। मेरे पास है गाइस ये चाकू। तो गाइस हमारे पास ये चाकू है, लेकिन उसके साथ में हमारी ये जो ईयरफ़ोन है ना, ईयरफ़ोन के अंदर ये जो गाइस माइक होता है, जिससे हम लोग काफ़ी लोग कॉल पर बात भी करते हैं और रिकॉर्डिंग भी कर लेते हैं, यानी कि वॉइस ओवर। तो गाइस ये वाला जो माइक है ना, इस माइक को हमें इस ये जो हमारी ये चाकू की प्लेट है ना, लोहे की या किसी की भी, तो इसको इन दोनों को आपस में ऐसे टच करके, इस तरह से ऐसे करके जॉइंट करके रखना है, यानी कि इसको हमें किसी धागे से या फिर टेप से इसको बांध देना है। तो गाइस मैं इसको बांधने वाला हूँ धागे से। तो ये रहा गाइस मेरे पास धागा, ठीक है। कुछ भी ले सकते हैं आप। धागा दिख रहा है? नहीं, ये रहा गाइस धागा। तो गाइस मैं इसको धागे से अच्छी तरह से बांध देता हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद करेंगे अपना एक्सपेरिमेंट, यानी कि सब्जियों की आवाज़ को सुनेंगे, ठीक है गाइस। तो गाइस हमारा ये माइक बनकर रेडी हो गया है, और गाइस इसके साथ में हमें एक चीज़ और चाहिए। गाइस हमें चाहिए अपना एक एंड्रॉयड फ़ोन। गाइस कोई भी हो सकता है वो। तो गाइस उसका हमें लॉक ओपन करके उस गाइस निकाल लेना हमें रिकॉर्डर। तो गाइस हमें अपने इस ईयरफ़ोन को इस फ़ोन के अंदर यहाँ पे लगाना है, कैसे भी। उसके बाद में हमें लेना अपने चाकू को, और यहाँ से अपनी रिकॉर्डिंग ऑन करनी है। यहाँ से हमारी रिकॉर्डिंग ऑन हो गई है। तो हमें गाइस पता क्या करना है, देखो इस चाकू को मैं कहीं भी मारता हूँ, देखो कहीं भी लगाता हूँ। गाइस देखो यहाँ पर इसकी आवाज़ भाई क्लियरली रिकॉर्ड हो रही है। देखो भाई, देखो देखो गाइस। ठीक है जी। तो अब हम अपने किसी भी सब्ज़ी को काटते हैं। सबसे पहले लेते हैं गाइस हम टमाटर को। और गाइस आप लोग ध्यान रखें कि आप लोग ना ईयरफ़ोन या फिर हेडफ़ोन कुछ भी लगाकर बैठें, ठीक है। अब लगा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। ये हमारा चाकू, उसके बाद ये है हमारा टमाटर। तो इसको ना यहाँ से काटते हैं, और आप लोग अपनी ईयरफ़ोन लगा लें। मैं अपने इस फ़ोन का लॉक खोल के इसमें रिकॉर्डिंग ऑन कर देता हूँ। तो हमारी रिकॉर्डिंग ऑन हो गई। 1 सेकंड, ये कौन सी चल गई भाई? ये ऑन करनी है हमें। अब ये स्टार्ट चेक करें एक बार। हो गई, ठीक है। इस फ़ोन को रखते हैं हम साइड में, और लेते हैं गाइस इस चाकू को। तो इस चाकू से हमें इस टमाटर को भाई काटना है बहुत ही अच्छी तरह से। तो चेक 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 हो गया।
गाइस टमाटर की आवाज़ तो ज़्यादा अच्छी नहीं आई ना, एक बार और ट्राई करते हैं इसको। गाइस यार क्या आवाज़ है भाई इस टमाटर की, मैंने पता है इसको ऐसे काटा था भाई खिच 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 करके। तो यार इसकी जो आवाज़ है ना इतनी ज़्यादा यार मतलब क्रेजी एंड क्लियरली सुनाई दे रही है भाई, मतलब मेरा माइंड घूम गया। मतलब इतनी अच्छी आवाज़ है भाई इसकी, खिच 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 खिच। यार टाइम बहुत कम है इसलिए अब अपनी नेक्स्ट सब्जी को काटते हैं। तो मैंने चाक इसके टमाटर के 3 टुकड़े कर दिए हैं, 1 2 और 3। तो इसको यार खा लूँ, थोड़ी सी भूख लग रही है। मेरे कानों में अभी भी इसकी आवाज़ जा रही है इसके मुंह से कटने की, दांतों से। आप लोग खा लो यार, ये वाला बचा इसको खा लो, ये भी आप खा लो। उसके बाद गाइस मैं लेता हूँ ओ भिंडी। भिंडी की आवाज़ भाई मैंने सुना बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। और मैंने सुना है गाइस आलू की कटनी की आवाज़ भाई बहुत ही ज़्यादा क्रेजी होती है, मैंने सुना है। तो इसको मैं अभी काटूंगा पहले भिंडी को, फिर किसी और सब्जी को। ठीक, खा लूँ पहले से। जा भाई कौए। तो गैज अब आता है इस भिंडी का नंबर। और गैज मैंने टमाटर की आवाज़ रिकॉर्ड कर लिया और गैज मैंने इसको यहाँ पर सेव भी कर लिया टमाटर के नाम से। तो हम अपने इसको यहाँ से ऑन करते हैं, ऑन हो गई। उसके बाद लेते हैं भिंडी को, ठीक है। ये हमारा ब्लूटूथ का ये इसका बटन है वीडियो ऑन करने का। भाई ध्यान से सुनना, आवाज़ आ रही है ना। तो यार ये थी हमारी भिंडी की आवाज़। और इसके बाद लेते हैं प्याज को, लेते हैं गैज प्याज को, ठीक है। गैज ये है हमारी प्याज और इसको गैज काट के देखता हूँ कि इसकी आवाज़ कैसी आती है भाई। मुझे इससे यार बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि इसकी आवाज़ मुझे, मतलब मुझे नहीं, इसकी आवाज़ बहुत ही ज़्यादा क्रेजी टाइप की आएगी। तो इसको काटते हैं। भाई यार इसकी आवाज़ कितनी ज़्यादा अमेजिंग है भाई, मज़ा आ गया। मतलब यार जो भी सब्जी आती आ रही है सबकी आवाज़ मतलब वैसे सेम सी लग रही है लेकिन थोड़ी सी डिफरेंट तो है। बट इनकी आवाज़ यार है बहुत ही ज़्यादा प्यारी यार, बहुत ही ज़्यादा। तो इसके मैंने कई सारे टुकड़े कर दिए लेकिन जड़ से अलग नहीं किया है इसको। इसके बाद गैज हम लेते हैं तोरई को भाई, तोरई। गैज ये रही हमारे पास तोरई। तो इसको काट के देखते हैं भाई इसकी आवाज़ कैसी आती है भाई, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। ट्राई करते हैं एक बार इसको। गैज ये मेरे पास तोरई। तो अब सुनते हैं गैस तोरई की आवाज़ को। ईयरफोन लग रही ना आपके, लगा लेना ज़रूर। हो गया भाई। तो मैंने इसके कितने सारे पार्ट कर दिए भाई, ये हो गया, ये हो गया, मतलब मैंने बहुत सारे इसके पार्ट कर दिए। तो इसकी आवाज़ भी भाई बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा डिफरेंट नहीं थी बट थी बहुत ही ज़्यादा अच्छी। इसके बाद लेते हैं गाइज हम मूली को। मूली की बात लेंगे आलू को, लेकिन मूली की पत्तों की आवाज़ मुझे लगता है ज़्यादा अच्छी आने वाली आवाज़ इसकी। तो एक बार मूली लेते हैं फिर उसके बाद लेते हैं अपने आलू को, ठीक है। गाइज ये है हमारे पास मूली। तो इसको थोड़ा साइड रखते हैं फ़ोन को। आवाज़ आ रही है कुछ, ट्राई। अलग हो गया भाई।
गाइज अब काटते हैं इसके पत्तों को, यहाँ से अलग करते हैं इसको। वाह यार, इसकी आवाज़ कैसी है। गाइज यार मुझे पता है इसके मूली के पत्तों की आवाज़ मुझे अब तक की कटी हुई सब्जियों में सबसे ज़्यादा अच्छी लगी भाई। इसके जो पत्तों की कटिंग हुई ना भाई, इतनी खिंच खिंच करके हुई है भाई, बहुत ही ज़्यादा। और ये जो मूली थी इसकी आवाज़ ज़्यादा अच्छी नहीं आई, बट इसके भाई पत्तों की आवाज़ इतनी मस्त आई है भाई यार, कुछ पूछो मत। यार मूली खाने बैठ के आपसे बात कर रहा हूँ। हाँ, इनके पत्तों की आवाज़ बहुत अच्छी लगी थी। तो ये छोड़ो, ये भी छोड़ो, बाद में खाऊंगा। अब लेते हैं गाइज हम आलू को। नहीं ऐसे नहीं, चाकू से ऐसे करके। देखो मैं आपको दिखाऊं आइडिया, इसके अंदर ना मैं आपको खिंच खिंच करके दिखाऊंगा कि इसकी आवाज़ कैसी आती है। काटने से पहले, काटने के बाद खिंच खिंच खिंच, ठीक है। ट्राई देखो। तो गाइज ये हमारा आलू और ये हमारा इस वीडियो की सबसे लास्ट सब्जी है। तो इसको ना यहाँ से कट करके आपको सुनाते हैं इसकी आवाज़ कैसी आती है भाई। 1 सेकंड यार, अगर मैं इसको सारा इसको काट दूंगा तो फिर भाई इसके अंदर चाकू घुसाने के लिए जगह कहाँ से बचेगी, फिर तो ये बचेगा ही नहीं। तो पहले मैं आपको पता क्या दिखाता हूँ, इसके अंदर ऐसे करके चाकू घुसा के इसकी आवाज़ आपको सुनाता हूँ, इसकी आवाज़ कैसी आती है ऐसे। कैसी आवाज़ थी भाई ये। बहुत हो गया, अब इसकी आवाज़ सुनते हैं भाई। गाइज यार मैंने यार आलू के साथ बहुत गलत किया भाई। मुझे इसके पेट में इतने चाकू नहीं काटने चाहिए थे। मैंने यार इसके अंदर ऐसे करके यार बहुत चाकू मार दिए, और उसकी वजह से भाई ये रो रहा है। देखो इसकी यहाँ से आंसू निकल रहे हैं इसके मुंह में से, पता नहीं कहाँ से, आँखों से। और मैंने इसके इतने सारे पार्ट्स किए भाई, बहुत ही ज़्यादा। तो गाइज अभी मैंने इनमें से केवल 2-3 सब्जियों की कटने की आवाज़ सुनी है। क्योंकि मैं चलती वीडियो पर इनकी आवाज़ सुन नहीं सकता, तो मैं अब अपने वीडियो को एंड करने के बाद इन सभी सब्जियों की आवाज़ सुनूंगा और फिर बाद में इंजॉय करूंगा। और आपको ये इनमें से कौन सी सब्ज़ी की आवाज़ सबसे ज़्यादा क्रेजी लगी, सबसे ज़्यादा, उस सब्ज़ी का नाम कमेंट में बता देना। और जो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में एक क्वेश्चन और पूछा था, जो मेरे हाथ में एक सब्ज़ी थी, मुझे उसका नाम नहीं मालूम था, क्या थी मुझे अभी नहीं पता, ठीक है, बता देना। तो मेरी आज की ये थी भाई, छोटा सा एक्सपेरिमेंट था मेरा आज का ये वीडियो। तो आपको कल किस चीज़ पर वीडियो चाहिए, कल किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, आप लोग कमेंट में ये भी बता देना यार, प्लीज़ बता दिया करो भाई। बहुत मैं भी सोचता हूँ यार आपके लिए कुछ नई चीज़ें लेके आऊँ, लेकिन आप लोग भी बता देना। कोई नहीं, देखो मैं आप एक चीज़ दिखाऊँ आपको, 1 सेकंड। देखो ये ये क्या, देखो ये कितने सारे टुकड़े किए हैं भाई मैंने। देखो भाई इतने सारे टुकड़े किए हैं यार। एक जो टमाटर था, एक तो मैं खा गया, जो काटा था वो पूरा खा गया, और एक भिंडी काटी थी वो भी खा ली। भिंडी इसमें 2-3 और बची हैं। प्याज ये रही, आलू ये हमारा। यानी कि यार मैंने कितनी सब्जी का यार नुकसान कर दिया, केवल और केवल एक वीडियो शूट करने के लिए। करना पड़ता है, ये पता कहाँ जाएगी, इसमें से जो खाने के लायक होगी वो तो मैं खा लूँगा, क्योंकि गंदी तो हुई नहीं है, ये खा लूँगा मैं। उसके बाद ये मूली के टुकड़े बचे हैं, खा लूँगा। आलू नहीं खा सकता, नहीं। टमाटर खा लूँगा, भिंडी खा लूँगा। जो तोरई और इसके पत्ते हैं ना, ये जाएगी हमारी भैंस को, नीचे भैंस को लेके जा रहा हूँ, ठीक है। तो कल मिलते हैं किसी न्यू वीडियो, कल किसी न्यू एक्सपेरिमेंट वीडियो या फिर न्यू व्लॉग में। ओके बाय, सी यू टुमारो, ध्यान रखना अपना।